नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अखिलेश और आप देख रहे हैं अखिलोजी। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि खांसी के टाइम कैसे खांसना चाहिए। दोस्तों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि सर्दियों का मौसम चालू हो गया है और सर्दी जुकाम नोज का बहना ये एकदम नॉर्मल प्रॉब्लम है। तो ये सब तो आपके संग हो गई। थोड़ा इसके लिए आप लोग अदरक की चाय या लहसुन शहद में डाल के गर्म भुना हुआ खाइए वगैरह, और या फिर डॉक्टर से दवा ले लीजिए, अंग्रेजी सही हो जाएगा। तो मैं भी गया डॉक्टर के पास, तो डॉक्टर ने मुझे एक बहुत अच्छी चीज़ बताई जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। डॉक्टर ने मेरे को बोला कि खांसी के वक्त मुझे भयंकर खांसी हो गई है, पता नहीं क्यों हो गई। बहुत आयुर्वेदिक मैं करता हूँ उसके बाद भी। तो नॉर्मली जो हम लोग खांसते हैं ऐसे तो ऐसे नहीं खांसना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब हम ऐसे खांसते हैं ना आ करके, तो जो बाहर जो हवा में जो कीड़े मकोड़े या जो वायरस घूमते रहते हैं वो मुंह के अंदर चले जाते हैं, तो वो सीधे आपके लंग्स फेफड़ों के पास चले जाते हैं। तो उससे और आपको वायरस कर देते हैं और आप बहुत और ज़्यादा बीमार होने के आपके चांस बढ़ जाते हैं। तो कभी भी खांसी आए तो या तो हाथ आपका ऐसे लगा के खांसी ऐसे, या ऐसे खांसी है। तो इससे क्या होगा, बाहर जो एयर है उसमें जो भी कुछ होगा वो आपके मुंह में नहीं जाएगा, क्योंकि आपके गले में कुछ भी फिल्टर के लिए भगवान ने नहीं बनाया है। जबकि हम लोग सांस लेते हैं नोज के थ्रू, तो नोक में जो हेयर होते हैं, बाल होते हैं, वो सिर्फ एयर को अंदर ले जाने देते हैं। बाकी जो भी एयर में मिक्स होता है उसको वो बाल रोक लेता है, फिल्टर कर लेता है। तो मुझे बस आज इतना ही बताना था। बाकी खांसी से बच के रहो। एक हफ्ते से अगर ज़्यादा खांसी है तो प्लीज़ सारे आयुर्वेदिक भूल जाओ और डॉक्टर के पास जाके प्रॉपर चेकअप कराओ। खांसी को हल्के में ना लो, क्योंकि टीबी हो सकती है। और खांसते समय प्लीज़ अपना मुंह हाथ ज़रूर लगाएं, ताकि और लोगों को भी आपके वायरस उनकी बॉडी के अंदर ना चले जाए। जय हिंद, वंदे मातरम।